हेलो डियर नर्सिंग स्टूडेंट, मैं सी में आप सभी का बहुत स्वागत कर रहा हूँ। सो आज की वीडियो के अंदर अपन बात करने हैं वाले हैं वेंटिलेटर मशीन के बारे में। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, ये वेंटिलेटर मशीन है। इसका बेसिकली यूज़ किया जाता है जब भी सर्जरी होती है, तो उसमें जैसे कि अपन जनरल एनेस्थीसिया स्पाइनल देते हैं, तो इसके द्वारा जो भी इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं इसके अंदर, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, ये है आईसो मॉनिटर के नाम से जानते हैं। और ये पूरा ही जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ड्रग्स होंगे, क्योंकि पूरे इसके यूज़ लिए जाते हैं एनेस्थीसिया मशीन के। और इसी के साथ वेंटिलेटर भी होता है। तो इसके बाद में इधर जो भी देख पा रहे हैं सब, ये एनेस्थीसिया जो कि वेंटिलेटर है, तो इसका पूरा प्रोब है पल्स, जैसे कि पल्स का, बीपी का, पूरा कार्डियक मॉनिटर से अटैच होता है। इसी के साथ ये है ब्रेन सर्किट है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये ब्रेन सर्किट है। इसको पीटी ट्यूब के साथ कनेक्ट किया जाता है। तो इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड थैंक यू फॉर द वॉचिंग।